मधुमक्खी के एक छत्ते में लगभग 20,000 से 60,000 मधुमक्खियां रह सकती हैं। फैक्ट नंबर 2, भेड़िए के बच्चे आमतौर पर मार्च से मई के बीच में पैदा होते हैं। फैक्ट नंबर 3, हंस पक्षी हवा में 95 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकते हैं। फैक्ट नंबर 4, इंसान के कॉर्निया को ऑस्ट्रिच के कॉर्निया से बदला जा सकता है। फैक्ट नंबर 5, बिल्ली के सूंघने की क्षमता इंसानों से 14 गुना तेज होती है। फैक्ट नंबर 6, एक बाज की औसत उम्र 20 साल की होती है, लेकिन ये 70 साल तक भी जीवित रह सकते हैं। फैक्ट नंबर 7, ईगल को सबसे बुद्धिमान पक्षी माना जाता है। फैक्ट नंबर 8, कछुए जहरीले नहीं होते, कई जगहों पर इन्हें बहुत चाव से खाया जाता है। फैक्ट नंबर 9, दिन के समय ऊंट का तापमान 41 डिग्री और रात के समय 34 डिग्री होता है। फैक्ट नंबर 10, किंगफिशर एक मांसाहारी पक्षी है, इनका फेवरेट खाना मछली, मेंढक और स्नेल्स है।